Drop it. दीपिका इडली का यार, तू क्या बनाते हैं? फोड़नी की चपाती. ओके, सो शी इज मेकिंग फोड़नी की चपाती, दैट इज जो रात की चपाती रह जाती है. यू कैन मेक दिस नाइस ब्रेकफास्ट फॉर यू विद दैट. व्हाट इज दिस? ओके, सेम थिंग यू कैन डू विद द राइस एज वेल. सो सिर्फ तड़का देना होता है, बहुत ही अच्छा ब्रेकफास्ट बन सकता है आपका. और एल्स यू कैन ऑप्ट फॉर सम ग्रेप्स. दीपो, यू वांट सम ग्रेप्स? बहुत सारे सब्सक्राइबर्स मुझे पूछ रहे हैं कि बीफ्ट कभी आएगा. तो बीफ्ट इज कमिंग. यस, सारे पार्ट्स अभी तक आए नहीं है, तो जल्दी आ जाएंगे. एंड इट इज कमिंग वेरी सून, सो डोंट वरी अबाउट इट. जैसे ही आ जाएगा आई विल असेंबल इट एंड इट विल बी इन फ्रंट ऑफ यू, सो डोंट वरी. अभी की अगर बात करूँ तो आई एम गोइंग आउट, आई एम गोइंग टू कोरिया समथिंग. कुछ कंपनीज ने मेरे पास रिव्यू यूनिट्स भेजे थे तो वो वापस कुरियर कर रहा हूँ उनको, क्योंकि आई डिड नॉट लाइक देम एंड दे वॉन्टेड मी टू मेक बायस वीडियोज, बट इट इज अगेंस्ट माई आइडियोलॉजी, माई पॉलिसी एंड माई एथिक्स. सो आई एम जस्ट नॉट डूइंग इट. और ये अप्लाई होता है बाकी सारे मैन्युफैक्चरर्स को भी. तो अगर आप मुझे रिव्यू यूनिट भेज रहे हैं और यू एक्सपेक्ट मी टू मेक अ बायस वीडियो एंड इफ यू आर विलिंग टू पे मी फॉर दैट, इट इज नॉट हैपनिंग. मेरे चैनल पे मेरी तरफ से ये चीज बिल्कुल नहीं होने वाली है. आप दूसरे रिव्यूअर्स ढूंढ सकते हैं, बट फ्रॉम मी यू आर नॉट गेटिंग इट. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the waste. This is Ghatkopar's famous Dabeli. Daipuri, and this whole corner is very famous for street food and stuff. We just love eating here. Look at that tree behind him. Just look at this tree. Pura Amul butter se bhara hua hai. Kuch logon ko pata hai, par jinko nahi pata hai unko bata dun ki main videos banane ke alawa stock market mein trading bhi karta hoon. So that is what I am doing right now. To agar aapko stock market mein bhi tips chahiye hongi to mujhe puchhega. Main bilkul aapko bataunga meri strategies aur sab kuch. And the first strategy and the most important one that I have is profit booked is better than profit in books, and that is what I'm doing right now. I'm booking my profits. Deepu, would you like to have a vada pav? No. It's good. Garam hai. It smells nice. It tastes nice, but you should not have it. अरे यार, बचपन से यही खा खा के बड़े होते हैं सारे स्टूडेंट्स. इंजीनियरिंग लाइफ में मैंने यही खा खा के पूरा कॉलेज कंप्लीट किया है. एंड यू टेलिंग मी डोंट हैव वड़ा पाव? बिकॉज़ इट इज वेरी टेस्टी बट इट इज नॉट हेल्दी. अरे, व्हेन वी यूज्ड टू गो टू फुटबॉल मैचेस, आवर कोच यूज्ड टू गिव अस वड़ा पाव. That is absolutely wrong. कि बेटा वड़ा पाव खा, केला खा और पानी पी. The same coach used to overtrain me and I was absolutely fat. But guys, ये बहुत vlog food के बारे में हो रहा है, तो I had to mention वड़ा पाव and samosa पाव because it is one of the best things to have. For all you non-Indian people watching this video, this is one of the best breakfast you can get in India. In about a dollar, you will get 6 of these. And you see inside, that is potato. The patty has a batter of the chickpea flour onto it, which is highly rich in proteins. So you're getting proteins, you're getting starch from potatoes. The potatoes are nicely mixed with some spices, and it also has coriander and turmeric in it. So turmeric, as we know, is very good for health. So this thing is a bomb. So if you ever come to India, try this vada pav. It is called as vada pav. Highly recommended by your Indian consumer. What are your opinions about vada pav? Is vada pav good? No, it is good. It is healthy, but it is high in calories. So Sachin Tendulkar and Vinod Kambli used to eat 6 vada pavs and do their training. Yeah, it is a bit high in calories, but it is not higher than a hamburger. So definitely do try it.
और तिकट है, तिकट है। मीटिंग अ फेलो यूट्यूबर जिसने मुझे बहुत हेल्प किया है मेरा पीसी सिलेक्ट करने में, एग्जैक्ट कॉन्फिग एंड द कंप्लीट बिल्ड अप। सो आई बी मीटिंग हिम टुडे। उसके पास खुद का अपना एक बीस्ट है एंड इट इज मच फास्टर। सो ही इज वेल एक्सपीरियंस्ड एंड ही हैज गॉन आउट ऑफ द वे टू हेल्प मी एंड आई हैड टू मीट हिम। सो दिस इज द फर्स्ट टाइम आई एम मीटिंग हिम। सो लेट्स गो। ओके गाइस, सो आई हैव फाइनली रीच्ड हियर एंड वी आर एट ऋषिकेश्स प्लेस एंड दिस इज द फेलो यूट्यूबर आई वाज टॉकिंग अबाउट। बाय प्रोफेशन ही इज अ डॉक्टर MBBS मुन्ना भाई MBBS बट अ गीक बाय हार्ट एंड आई जस्ट वॉन्टेड टू शो यू वॉट इट टेक्स टू बी एन यूट्यूबर। दिस इज द कम्प्लीट टेक गियर दैट वी हैव हियर। दोस्तों इट इज मोर देन 2 लाख रुपीज राइट नाउ ऑन द टेबल एंड दिस इज वॉट आई एम टॉकिंग अबाउट। अगर आप इतनी इन्वेस्टमेंट करने के लिए रेडी हैं देन ओनली यूट्यूब शुड बी टेकन एज अ करियर। एंड या आई एम हियर टू असेंबल हिज पीसी एंड दिस इज नॉट माई बीफ। ये जो आप देख रहे हैं ये मेरे बीस्ट के स्पेयर पार्ट्स नहीं है। दिस इज हिज मशीन एंड वी आर गोइंग टू असेंबल इट। वी आल्सो गोइंग टू असेंबल योर बीस्ट, सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। या वी आर गोइंग टू असेंबल माय बीस्ट एंड ही इज गोइंग टू हेल्प मी डू दैट। वन वेरी इंटरेस्टिंग थिंग आई लाइक अबाउट हिज सेटअप इज दिस थिंग हियर। यू सी दैट? दैट्स व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट। And we are at the Kalyan Shil Fata at Mama Da Shalu Dhaba. And we are riding on Rishikesh's bike, which is really nicely maintained. Bahut maza aaya chalane ko. And do you have a name for it? It is called as the White Beauty. And I just had a thought while I was riding ki if we made White Beauty with Kalu, so तो जो बच्चा आएगा उसका नाम क्या रखेंगे? Think about it, dudes. No, it will be called as great. If you get me, MSI great guys. अगर आपको पता नहीं है तो I can't help it. So guys, it's about 1:45 और हम लोग डोंबिवली में अभी तक घूम रहे हैं and we are at this 24 hours medical store and we are drinking Mogu Mogu. I hope you see it. ये एक लिची ड्रिंक है. You get it for 55 rupees. It's an imported product. Manufactured in Thailand and it tastes fucking good. बहुत दिनों से मम्मी के लिए फोन खरीदना है और करंटली वो मोटो ई यूज कर रही है फर्स्ट जेन, तो उसके वजह से इंटरनल मेमोरी काफी लो है। यूजेबल सिर्फ 2 GB मिलती है जो उसकी खत्म हो जाती है और मेरी मॉम बहुत परेशान है अभी भी देखिए मोबाइल ही लेके बैठी है एंड हर मेन रिक्वायरमेंट इज व्हाट्सएप। तो मुझे पता है मैं कौन सा मोबाइल सजेस्ट करने वाला हूँ बट स्टिल आई एम आस्किंग यू गाइज कि आप कौन सा सजेस्ट करते हैं नीचे कमेंट में बताइए। मेरा सजेशन तो मॉम के लिए होगा, मम्मी अपना है ना तुझे डी कूल पैड नोट 3 के हुआ कि वह एलई टी वी के हुआ कुठले नाव सांगतो मग चांगल्या कंपनीचं नाव सांग ना असं नोकिया सॅमसंग असं वगैरे चायना बिनाची नाही ना असले काहीतरी नको मला फोन चायना बिनाची नाही ना चायना बिनाची नाही ना।